साथियों, आज चाचा ने सोचा क्यों ना घर पर सेब का हलवा बनाया जाए। दरअसल साथियों, आज चाचा के दामाद और बेटी घर आ रहे हैं और जब से चाची नहीं रही तब से चाचा अकेले हो गए हैं और वह अकेले रहकर ही अपना गुजारा करते हैं। और चाचा की बेटी को चाचा के हाथ का सेब का हलवा बहुत पसंद है, तो बेटी और दामाद के आने से चाचा बहुत खुश है क्योंकि चाचा अकेले रहते हैं, तो उनके आने से चाचा को भी कुछ दिन का साथ मिल जाएगा और बच्चों के साथ चाचा का मन लगा रहेगा। आपको तो पता ही है, दोस्तों की बूढ़े होने पर लोग बात करना भी बंद कर देते हैं और दूरी बना लेते हैं। और अब चाचा का हलवा बनने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो तो उस माँ के लिए मेरी वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट में आई लव यू मान जरूर लिखना। तो लास्ट में चाचा का टेस्टी सा हलवा बनकर तैयार है और सबको हलवा बहुत पसंद आया।